दोस्तों ये है बोट की तरफ से आने वाला ईयरबड्स जो कि एप्पल की D2 कॉपी बना रखी है बोट वाले कंपनी ने। देखो ईयरबड्स जो होते हैं, एप्पल वाले ईयरबड्स होते हैं, उनका ही चार्जर यहां पर भी लगाया जाता है। देन सारा चीज यहां पर कॉपी कर दिया गया है, बटन भी यहां पर दिया गया है जो कि पता नहीं किस काम का है, बट यहां पर आपको सिर्फ बोट की लोगो देखने को मिलती है। इसके अंदर का जो ईयरबड्स है उनकी बात करते हैं तो सेम कॉपी बना रखी है जो कि महंगे वाले ईयरपोड्स होते हैं उसकी। साउंड क्वालिटी की बात करें तो साउंड क्वालिटी आपको डिसेंट मिलती है, मतलब उतनी ज्यादा सही नहीं है बट काफी ज्यादा हद तक सही है, आप लोग इसे परचेस कर सकते हो। इसका नाम मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स नहीं कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से इसे परचेस कर सकते हो। ये ईयरबड्स में आपको ईएनसी वगैरह देखने को नहीं मिलती है जो कि इस प्राइस रेंज में आपको देने चाहिए ईयरबड बोट्स को, सो आप इसे परचेस कर सकते हो।